हेलो दोस्तों, हमारे चैनल पर आपका स्वागत है। दोस्तों, अब तक आपने तुलसी, लौंग, काली मिर्च, गिलोय, शहद इन सब का ही काढ़ा लिया होगा। पर आज हमारे बताए हुए तरीके से आप काढ़ा लेंगे तो आपकी खांसी और कफ में आपको फ़र्क ही नहीं बल्कि ख़त्म ही हो जाएगा कफ। आपको चाहिए 2 चम्मच सौंफ बिल्कुल पिसी हुई, चुटकी भर हल्दी, अदरक की भर सेंधा नमक और दालचीनी। इन सबको अच्छे से बारीक पीस के 1 गिलास पानी में उबालें। अब इसको इतना उबालें कि ये 1 कप ही रह जाए। अब इसको अच्छे से छान के दिन में 2 बार लें। दोस्तों, इसको पीने के बाद आपको 30 मिनट तक पानी नहीं पीना है। दोस्तों, आपको खांसी और कफ में फ़र्क महसूस होता है तो हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं। थैंक यू।